visibility. Sandstorm in Dubai. This happened in last 2 minutes. हम लोग लंच कर रहे थे, सडनली देखा कि सडनली ये डार्क हो रहा है पीछे से, एंड सी प्लांट्स वगैरह भी नहीं आ रहा है, ट्रीज आपको दिख रहा होगा यहाँ पे सब ऐसे हिल रहा है एकदम फुल विंड में, देयर इज नो विजिबिलिटी। मैं अंदर से दिखाऊंगी नेक्स्ट, क्योंकि यहाँ पे बहुत सैड लोग हैं। ऐसे लग रहा है कि इसे शाम हो गया है और या तो लेंस में ब्लर हो गया है, बट दिस इज सैंडस्टॉर्म एंड ये लिटरली लास्ट 5 मिनट्स में हुआ। वी जस्ट हैविंग लंच एंड ऐसे सडनली देखा कि ऐसे डार्क हो रहा है, क्योंकि हम लोग निकलने वाले थे शाम को बाहर, तो अभी विल वेट कि थोड़ा ये कम हो जाए। डेफिनेटली बाहर ऐसे मुंह पे सैंड आ रहा था, ऐसे लग रहा था सैंड फेशियल हो रहा है हम लोगों का।